2 हफ्तों से खांसी है, इसे नजरअंदाज ना करें। सर्दियों में खांसी होना आम है, लेकिन अगर खांसी 2 हफ्तों तक ठीक ना हो और साथ में सांस फूलना, बुखार या येलो ग्रीन कफ दिखे, तो ये सिर्फ मौसम की खांसी नहीं हो सकती। लंबे समय तक चलने वाली खांसी अक्सर बॉडी के अंदर किसी प्रॉब्लम का साइन होती है। खांसी की शुरुआत से ही ध्यान रखें। गुनगुना पानी पिएं, भाप लें, धूल धुएं से बचें। छोटे छोटे प्रिकॉशंस बड़ी बीमारी से बचा सकती हैं। और अगर खांसी बनी रहे तो चेकअप कराना बहुत जरूरी है। ऐसी ही जरूरी हेल्थ अवेयरनेस और प्रिवेंशन टिप्स के लिए बॉम्बे हॉस्पिटल को फॉलो करें।